So hello everyone and welcome to the Industrial Training Masterclass. In this section, we are going to be discussing about how do you decide a domain and what all things you need to consider when you are choosing any domain. Yes, of course, we are also going to be discussing the most important, and that is the exit opportunity. So let me just take an example. Suppose if you start your career with investment banking, or say for example, you start your career with the finance domain. So what all career exit options are available? What all things will be needed when you're going for an industrial training? What all skill sets will be tested in your interviews? What will be the frequently asked interview questions? And what is that domain all about? We are going to be covering those things in a very detailed manner. Now, before I move forward to that, I am assuming that you guys have taken the printout of this notes, which is shared with you guys in the lecture number one, or you can just also check that notes in the description itself if you are watching the video out on YouTube. Now, before I move forward, one thing which I asked you to do, and that was regarding going through the list of companies which are hiring for an industrial training. I'm assuming that you have gone through the list of startup companies which are there, right? If you haven't seen it, please just pause this video now and just check it out so that you just get to know what domain and what roles the companies are into and what is something which excites you. जैसे कि मुझे लगता है कि नहीं यार, मेरे का करियर ई कॉमर्स के लिए इज गुड इनफ, और आई रियली लाइक द फिनटेक स्पेस, और आई रियली लाइक द कंपनीज विच आर इनटू रियल एस्टेट कंपनीज आउट. यू जस्ट गो थ्रू द सेम, इट विल गिव यू एन गुड क्लैरिटी ऑन दिस. प्लस आई हैव ऑल्सो शेयर्ड यू द लिस्ट ऑफ पीएसयूज विच आर देयर. नाउ वन इंपॉर्टेंट थिंग विच आई वॉन्टेड टू शेयर विथ यू गाइज इज लॉट ऑफ स्टूडेंट्स आर ह्योर, दोज हु आर रियली इंटरेस्टेड, और दोज पीपल दोज हु वांट टू बी वॉचिंग इट आर रियली इंटरेस्टेड फॉर गेटिंग इनटू पीएसयूज. So what I've done here is that I have shared one link. You can just check this link out. You can just check this link out, which is gonna be helping you to give the vacancies related to the PSU. So let me just show you this. Okay, how does this link work? Okay, so let me just go to page number 8. Right. Just give me a fraction of a second. Yeah. So once I'm here, you will be redirected to this website. Please ignore the advertisements. बहुत ऐड आती है सर, बट वो हमारे लिए काम की नहीं है. अब देखो, there are a lot of vacancies which you will find it out for a fresher as well as for experienced chartered accountants. ठीक है, अभी industrial training के फिलहाल I am not able to find out any vacancy, but yes, as and when any of the vacancies comes, you will be able to see out the vacancy here itself. This is an exclusive website for a PSU where you will find out a vacancy for experienced chartered accountants plus प्रेशर चार्टर्ड अकाउंटेंट्स प्लस इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग. ठीक है, तो इसके साथ साथ लिंक्डइन पे भी आती है. लिंक्डइन इज अ वेरी गुड प्लेटफॉर्म, यू विल गेट आउट ऑफ वैकेंसीज रिलेटेड टू दिस, है ना. तो लिंक्डइन पे किस तरीके से आती है, लेट मी ऑल्सो शो यू दैट एज वेल सो दैट यू कैन गेट अ डिसेंट अंडरस्टैंडिंग ऑन द सेम. तो लिंक्डइन पे यू विल ऑलवेज गेट टू सी सम ऑफ द लेटर्स इन दिस वे वेर यू जस्ट नीड टू, इट्स अ प्योर एडवर्टीजमेंट. बट ये लेटर कहाँ से आया, कब आया, कैसे मिलेगा, अरे इट्स रियली टफ टू फाइंड इट आउट. So the website which I've shown you, वहाँ पे आपको very easily you'll be able to get out this type of letters which are there, because all the PSU vacancies will be posted into this website. सर, वेबसाइट का लिंक कोर्स में आप जाइए, डे टू डे आपको इजिली क्लिकेबल लिंक मिल जाएगा. इफ यू आर वॉचिंग इन टू LMS और इफ यू आर वॉचिंग ऑन यूट्यूब, यू कैन डेफिनेटली गो थ्रू द नोट्स विच इज देयर. ठीक है, तो ये चीज आप इसको ध्यान से देख लीजिए. ठीक है, नाउ दैट इज रिगार्डिंग द PSU vacancy. Now let us move forward to the next and very interesting part of today's session, and that is related to domain wise guidance. Now this is the list which you must have gone through, right? There are more than 700 companies out. Chalo, now let us directly come to page number 32 of our batch notes. 32 pe aa jaiye bhai log, fatafat, right? Jaldi request all of you guys to please come to page number 32. Now let us draw a small chart here which will help us understand the journey of industrial training, plus help me know how would my career trajectory will look like. Okay, let us draw a small chart here. This is a small timeline. Okay, now this is my first year of articleship. Okay, first year of my articleship. This is my second year of articleship, which is going to be industrial training. Now during this phase, right, most of you, those who are watching this, I'm assuming that you guys are doing an articleship or internship, right?
और प्रैक्टिकल ट्रेनिंग जो भी आप शब्द बोलो, यहाँ पे इन दिस एरिया यू मस्ट बी मोस्टली वर्किंग इन टू ऑडिट साइड. हाँ जी सर, वी आर मोस्टली वर्किंग इन टू ऑडिट. ऑडिट को आई फर्दर डिवाइडेड इन टू स्टेटरी ऑडिट, इंटरनल ऑडिट. सम ऑफ देम माइट बी ऑल्सो वर्किंग इन गॉट एन अपॉर्चुनिटी इन टू फॉरेंसिक्स, राइट. कुछ लोग को फॉरेंसिक्स में भी चांस मिला होगा. यस. देन फ्यू ऑफ यू माइट बी वर्किंग इन टू टैक्सेशन डोमेन. यस सर, विच इज डायरेक्ट टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स, राइट, विच इज योर जी एस टी. इसमें एफ टी पी एंड कस्टम्स इज ऑफकोर्स इनकॉर्पोरेटेड. देन यू हैव देन यू हैव इंटरनेशनल टैक्स, राइट, इंटरनेशनल टैक्स प्लस सम ट्रांसफर प्राइसिंग केसेस इफ इट इज देयर. एंड इफ यू आर लकी इनफ, इफ यू गॉट सम गुड इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इन टू एम एन ए टैक्स ऑल्सो, राइट, तो दैट इज वन ऑफ द डोमेन वेर यू कैन ऑल्सो गेट एन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग. ओके. Now, few of you might be working into a mid-size firm where you are working under a mixture of multiple domains according to the season. Ab, maan lo income tax ka season hai, boss ne bola start filing an income tax return, you started doing that. If it is a GST date, then again you started filing a GST return, purely depending on, it can be a mixture of multiple things, right? Then, other than this, you can be also working into some valuation side. Few of the companies, I think BDO also hire, and Transaction Square is one of the firm which hires for valuation domain. One of my very good student, he did a industrial, he did a article shift from a valuation domain and he got placed into BlackRock with a package of 24 lakh. So, ye bahut important hai, the domain is really important. Then few of you might be working into some of the banking, right, or concurrent audits which are there, bank audits, concurrent audits. Plus, few of you must be also working under, right, project finance, where you are responsible and working mainly to help the companies and client to raise the funds. So this is the areas where you have done your articleship. Now please understand this very carefully. When you are transiting to an industrial training, when you are transiting to this industrial training, of course, you will get this options, but with this you will get an additional options which are missing here in the first year of an articleship. Matlab kya? Let me just tell you out. Right, so what I can say, so this areas and domain will continue, but with this you will get an exposure to work into other good domains. Like, sir, first of all, I get a chance and option to work into a finance domain of any of the companies like Reliance, Nike, Unilever. So that is one of the very good options. But what the hell is finance domain? I don't know it. Don't worry, I am there to guide your TS. Then I get an opportunity to work into an FP&A domain. Sir, what is this FP&A or business finance? Yes, I'll explain you out. Don't worry. Business finance domain. Right, so these are the additional avenues which are generating. These are the additional domains where you can go into, right, which you will not get an exposure in articleship. So third domain is very interesting domain, which is investment banking. Okay, investment banking. Fourth domain where you can, where most of the students target and dream of getting into is management consulting. I'm assuming that you guys are making some notes, right? Then many of you might be moving to some banking companies, right? Like RBL Bank, HSBC Bank, ICICI Bank, where you can also go for an industrial training where different roles will be assigned to you, like credit manager, relationship manager. We'll discuss it, but just telling out ki these are the additional domains which are there, which you can get into. Now, if you could see it out here carefully. Investment banking, isme to mera internship ho hi nahi sakta tha. I did not get a, very rarely I might have got an articleship. So this is what an edge I am going to be getting if I started my career, if I start my career into industrial training. Right, yesterday or in the previous session, I've shown you one of the case where one of my student who was working with HSBC, right, Mayank Rastogi was working with HSBC, joined JP Morgan. Right, he got a very good edge because he did an industrial training into investment banking domain, and he's just upscaling or he's just moving into the ladder of investment banking. Similarly, FP&A, right, this is, isme bhi aapka articleship nahi hota hai, finance domain, this is added. Direct tax and international tax, of course, few of you might have worked into, but here when you will move to an industry, you will move and work into the company specific work. Okay, company specific work. Ye ek naya domain aapke liye add ho gaya, management consulting, and banking is of course added. Now let us understand each and every domain in a very detailed manner, which will help you understand this. Now before I move forward, let me just tell you the structure of a notes. Okay, notes ka ek structuring samjha deta hu, aapke liye bahut relevant aur important rahega. So first thing, what I have done, I have given the topic
जैसे कि डोमेन, तो इन्वेस्टमेंट बैंकिंग विल जस्ट डिस्कस इट आउट, विल जस्ट गो सिक्वेंशली. सिक्वेंशली इज इन आई जस्ट डिसाइड कि कौन से सिक्वेंस में जाना है अकॉर्डिंगली एंड टेल यू आउट. तो से फॉर एग्जांपल मैंने दो पेज ब्लैंक दिया, तो यहाँ पे वॉट एवर आई एम गोना बी टेलिंग यू आउट ड्यूरिंग दिस सेशन, प्लस आई विल शो यू सम ऑफ द प्रैक्टिकल फाइल्स व्हिच आर देयर व्हिच विल मेक यू हेल्प अंडरस्टैंड रिगार्डिंग दैट डोमेन. तो आई वुड रिक्वेस्ट यू टू प्लीज जॉट इट डाउन योर. वंस दैट इज डन, आई हैव ट्राइड टू इनकॉर्पोरेट सम एडिशनल लिस्ट ऑफ कंपनीज विच आर हायरिंग फॉर दिस रोल, और सम ऑफ द स्किल्स सेट्स नीडेड फॉर दिस रोल, और सम ऑफ द एडिशनल थिंग्स लाइक से फॉर एग्जाम्पल रेशियो एनालिसिस. बहुत ज्यादा पूछते हैं व्हेन यू गो टू इन्वेस्टमेंट बैंकिंग इंटरव्यू. आई हैव इनकॉर्पोरेटेड द वीडियो फॉर द सेम हियर. प्लस इसके साथ साथ रीडिंग मटेरियल फॉर दैट डोमेन, इफ यू वॉन्ट टू प्रिपेयर फॉर दैट डोमेन इन अ वेरी नाइस वे, तो दैट इज वॉट आई हैव इनकॉर्पोरेटेड हियर. एंड द टेक्निकल क्वेश्चन विच आर गोना बी आस्ड यू गाइज इन द इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग. ओके, तो ये चीज मैंने आपके लिए यहाँ पे बहुत बढ़िया से कर दी है. ओके, वेरी नाइस वे. ऐसा पूरा फॉर्मेट सभी डोमेन्स के लिए फॉलो किया गया है. अच्छा, इसके साथ साथ वन ऑफ द बेस्ट थिंग विच आई हैव डन इज विच यू विल जस्ट एंजॉय वेन एवर यू फील बोर्ड. जब भी बोर लग रहा है लाइफ में, तो आप नोट्स को गो थ्रू करते रहिए. जैसे कि यहाँ पे यू विल फाइंड आउट सम ऑफ द इंटरव्यू क्वेश्चन विच विच कैन बी आस्क्ड यू रिगार्डिंग द एसएपी डोमेन. आई विल जस्ट कम टू इट इन अ व्हाइल व्हेन आई विल मूव टू फाइनेंस डोमेन. फिर इसके साथ साथ वन ऑफ द बेस्ट थिंग इज एक्सपीरियंस. काफी सारे माई स्टूडेंट्स दो हु हैव डन एन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इन टू गोल्डमैन, वॉट वॉज द सोर्स थ्रू विच यू हैव अप्लाइड, हाउ मेनी राउंड ऑफ इंटरव्यूज वर देयर, वॉट वॉज द स्टाइपेंड. बहुत जरूरी है यार आपके लिए. नहीं नहीं है, है कि नहीं है ना सर? हाँ. तो स्टाइपेंड, वॉट वॉज द स्टाइपेंड ऑफर्ड, वॉट वॉज द लोकेशन ऑफर्ड, वेदर पीपीओ वॉज ऑफर्ड और नॉट. आई होप यू आर अवेयर ऑफ वॉट इज पीपीओ, कि कंपनी ने क्या उसको ज्वाइनिंग ऑफर दिया आफ्टर ही हैव क्वालिफाइड द सेम, एंड द इंटरव्यू क्वेश्चन विच आर आस्क्ड. So this is something which I have incorporated here for you guys, which can help you to prepare well. है ना, तो जब भी आप बोर हो रहे हो या कुछ आपको लग रहा है, तो इसको जस्ट गो थ्रू करिए, इट विल हेल्प यू. एंड आई हैव ट्राइड टू इनकॉर्पोरेट फॉर एज मेनी डोमेन्स एज पॉसिबल. एंड ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, इफ यू गो टू एलएमएस सेक्शन, इंटरव्यू क्वेश्चन का एक टैब मिलेगा आपको एंड में, वहाँ पे आई हैव इनकॉर्पोरेटेड मोर एंड मोर सच टाइप ऑफ इंटरव्यू क्वेश्चन हो जाते हैं. बिकॉज नोट्स को कितना मोटा करेंगे, राइट? तो वहाँ पे हम डाल सकते हैं जिसका जो इंटरव्यू रहेगा, कोशिश करिए उसका आपको वहाँ पे मिल जाएगा, एंड यू ट्राई टू प्रिपेयर फॉर द सेम. चलो नाउ लेट अस कम टू, फटाफट आ जाइए, फटाफट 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 लेट अस कम टू द फाइनेंस डोमेन, है ना. अच्छा, इसके साथ साथ नोट्स के एंड पे, इफ यू गो एट द एंड ऑफ अ नोट्स, देयर आर सम ब्लैंक स्पेस गिवन, राइट? तो अगर आपको जगह कहीं पे कम पड़ रही है, तो यू कैन जस्ट यूटिलाइज द सेम. चलो, बैंग ऑन, लेट अस कम टू आवर फाइनेंस डोमेन. फाइनेंस डोमेन गाइस, द फाइनेंस डोमेन इज ऑन पेज नंबर, जस्ट लेट मी सर्च पेज नंबर, आई गॉट द सेम पेज नंबर 44. पेज नंबर 44, ठीक है, पेज नंबर 44. ओके, चलो इसके साथ साथ आपको क्रॉस रेफरेंसिंग कर देनी है इस चीज़ की. पेज नंबर 44 की क्रॉस रेफरेंसिंग कर देनी है. कहाँ पे सर? आई हैव क्रिएटेड अ चार्ट, यहाँ पे आप क्रॉस रेफरेंसिंग करते जाइए. फाइनेंस की नोट्स हम बना रहे हैं पेज नंबर 44 पे, ठीक है. चलो, लेट अस मूव बैक टू फाइनेंस डोमेन. यस, लेट अस ड्रॉ अ स्मॉल चार्ट. Let us draw a small chart. Finance domain. Finance domain mein you have multiple subdomains which are there. Right. Okay. The first I called as accounts receivable. No. And revenue team, account receivable and revenue team, that is first. Second department or a domain I called as accounts payable and inventory side and expense side. अच्छा, समटाइम्स दे माइट ऑल्सो इनकॉर्पोरेट फिक्स असेट्स, और दे माइट हैव अ सेपरेट डिपार्टमेंट फॉर एफ ए फिक्स असेट्स, राइट? तो मैं इसमें इधर यहाँ पे एफ ए भी डाल देता हूँ. जनरली पेबल के साथ इट इज गोना बी गेटिंग मर्ज. थर्ड वेरी इंटरेस्टिंग डोमेन वेयर लॉट ऑफ देम ट्राई टू गो इन टू, एंड दैट इज ट्रेजरी. फोर्थ वेरी इंटरेस्टिंग, आई एम क्लबिंग दिस अंडर अ फाइनेंस विच इज एफ पी एंड ए और बिजनेस फाइनेंस. Although there is a thin line of a difference between business finance and FP&A, which I'll just try to explain you. Then internal audit.
internal audit, this is also one of the finance function which is there. Then taxation domain, every company like Reliance, Nykaa, Unilever will need their tax team, right? So it's further dividing into two part. One is a direct tax team, one is an indirect tax team, right? And one of the very interesting domain, which is GL and MIS reporting. GL and MIS reporting team is also there in the finance function. Now, if I combine this first, second, and third, generally you might hear this function as, or you might find out a vacancy on the LinkedIn or across multiple places by saying that there's a vacancy for an industrial training in the finance controllership domain. Right? Something kya hota hai? Don't worry. Finance controllership domain. Okay, sir. Now, there can be multiple roles which you will be getting after becoming CA, right? Or you might get it as PPO, pre-placement offer. CA बनने के बाद आपको अलग-अलग फैंसी रोल्स से भी नाम मिल सकते हैं. Now, the first role you might get is R2R role. What is R2R role? Let us understand. Record to report. Record to report role. Second role you might get is controllership. Third role, what you will be getting is management trainee role. Management trainee role. Fourth role you will be getting is finance role. Right? चौथा रोल जो आपको मिलेगा फाइनेंस रोल. सो दिस आर द मल्टीपल नेम्स व्हिच माइट बी यूज्ड इन इंडस्ट्री व्हेन यू आर मूविंग टू द फाइनेंस फंक्शन. नाउ प्लीज अंडरस्टैंड, फ्यू पीपल माइट से इन्वेस्टमेंट बैंकिंग एज अ फाइनेंस फंक्शन. डिफरेंट पीपल डिफरेंट जार्गन वर्ड्स यूज्ड इन इंडस्ट्री, बट फॉर अस प्योर फाइनेंस रोल मतलब दिस आर द डिपार्टमेंट्स और सब डिविजन्स व्हिच आर देयर. नाउ प्लीज अंडरस्टैंड, व्हेन एवर यू आर ऑफर्ड अ इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग, डू नॉट एक्सेप्ट इट विदाउट नोइंग द सब डोमेन. आपको बोलेंगे इंटरव्यू में, कॉन्ग्रेचुलेशन शिवम, यू आर सिलेक्टेड फॉर द फाइनेंस रोल. अरे फाइनेंस रोल में व्हाट द व्हाट इज द फंक्शन आई एम गोना बी वर्किंग इन टू? प्लीज अंडरस्टैंड द फंक्शंस व्हिच इज देयर, राइट? फंक्शंस को समझेंगे, नहीं तो पता पड़ा आपको कुछ और फंक्शन में डाल दिया एंड ऑफ कोर्स इट इज गोना बी इम्पैक्टिंग योर करियर. प्लीज टेक इट वेरी सीरियसली. नाउ लेट अस अंडरस्टैंड हाउ डज दिस फाइनेंस फंक्शन वर्क. वन ऑफ द ब्यूटी ऑफ फाइनेंस फंक्शन इज, ध्यान से समझेंगे, ईच एंड एवरी फंक्शन इज इंटर रिलेटेड टू ईच अदर. हर एक फंक्शन एक दूसरे फंक्शन से इंटर रिलेटेड होता है. सर कैसे? नहीं समझा हमें, बताइए. लेट मी टेक अस वेरी स्मॉल एग्जाम्पल. सपोजिंगली इफ देर इज अ सेल्स मेड बाय अ कंपनी फॉर 100 रुपीज, एक 100 रुपए का कंपनी ने सेल किया. हाँ जी सर. Now this sale will include a GST, yes sir. So let us assume that the GST rate is 18% and this is excluding GST. So mera entry kya ho jayega? Entry will be very simple. Debtors debit to sales to GST payable. Let me not split it out into CGST and SGST or IGST. This debtors will be 118, sales will be 100. Government ko mere ko 18 rupaye dena hai. Now this is a pure entry for a sales, yes sir. Now this entry will be passed by the account receivable team, yes sir. The account receivable team sabse pehla ye entry maar dega. Let me just duplicate this page so that I can just use it out in a better way. Duplicate. अब देखिए, सबसे पहले ये accounting entry will be passed by this person. Okay sir. Now since this is a GST liability which you are supposed to pay. Yes, so ये data will be passed on to, please understand, this data will be passed on to the tax team. Sales वाले को data तो देना पड़ेगा because tax team is responsible for payment of a taxes. How the hell the tax team will come to know कि I am supposed to pay a liability of 18 rupees because you have made a sales of this. So you need to share a data. कौन सी team किससे link हो गई भाई? Receivable team is linked to this payment team. Okay sir. Now since there is a sales made of, since there is a sales made of 100 rupees plus GST, that is 118, right? अब पैसा तो आएगा ना बैंक में,
हाँ जी सर, तो डेटर मुझे पैसा देगा, बिल्कुल देगा, डेटर मुझे बिल्कुल पैसा देगा। नाउ सिंस दिस मनी इज गोना बी रिसीव्ड इन अ बैंक अकाउंट, सो द ट्रेजरी टीम विल बी वेरी एक्साइटेड टू सी दैट द मनी इज गोना बी गेटिंग क्रेडिटेड इन टू द बैंक अकाउंट। यस सर, अकॉर्डिंगली द ट्रेजरी टीम विल ऑल्सो प्लान देयर कैश फ्लोज एंड अदर स्टफ। यस सर, बहुत जरूरी है ना, अरे उसको पता तो होना चाहिए, पता रहेगा ही ना, तभी तो कैश फ्लो प्लानिंग करेगा, तभी तो इन्वेस्टमेंट प्लानिंग करेगा। पता पड़ा कि कंपनी में कैश आने वाला था 15 दिन बाद, एंड ट्रेजरी वाले ने लोन ले लिया जो मिलने वाला था 15 दिन बाद, अरे यही पैसा वो यूज कर सकता था, टाइम वैल्यू ऑफ मनी राइट, सॉरी इंटरेस्ट कॉस्ट उसको लग जाता ना, प्लीज समझिए, टाइम वैल्यू नहीं, इंटरेस्ट कॉस्ट उसको लग जाता। तो वेरी इंपॉर्टेंट दैट अकाउंट रिसीवेबल टीम विल ऑल्सो अपडेट टू दी ट्रेजरी टीम, ये भी इंटरलिंक हो गया सर। अच्छा तीसरा हमसे देखिए, मान लो राइट, व्हेन डेटर इज मेकिंग अ पेमेंट, डेटर इज व्हेन डेटर इज मेकिंग अ पेमेंट, डेटर आपको पेमेंट करता है कितने का, टीडीएस डिडक्ट करके पेमेंट करता है, एंड अज्यूमिंग दैट द टीडीएस रेट इज 10%, अज्यूमिंग दैट द टीडीएस रेट इज 10%, तो डेटर मुझे पे करता है 90 + 18 एंड दैट इज 108 रुपीज राइट। अब जब ये टीडीएस डिडक्ट किया तो ये अगेन मेरा डायरेक्ट टैक्स स्कीम से रिलेट हो गया, कि भाई देखना पड़ेगा जेन्युइनली वेदर द टीडीएस इज रिसीव्ड इन माय पोर्टल और नॉट, रिफ्लेक्टिंग इन माय पोर्टल और नॉट। हाँ जी सर, नाउ व्हेन एवर दिस फंक्शंस आर हैपनिंग इन राइट, व्हेन एवर दिस फंक्शंस आर हैपनिंग इन, काफी सारी चीजें इज ऑलवेज रिलेटेड टू द प्लानिंग ऑफ स्टफ व्हिच आई विल कम टू इट इन अ व्हाइल। उसके लिए अब मुझे आपको एक प्रैक्टिकल एग्जांपल दिखाना पड़ेगा। नाउ व्हाट इज गोना बी हैपनिंग प्लीज अंडरस्टैंड, एवरी कंपनी हैज टू प्रिपेयर देयर मंथली राइट क्वार्टरली एंड एनुअली रिपोर्ट्स इफ द कंपनी इज इन अ ग्रोइंग फेज और इफ द कंपनी इज लिस्टेड और वेयर लॉट ऑफ इन्वेस्टर्स आर इन्वॉल्व, हम लोग इसे कहते हैं MIS रिपोर्ट्स राइट, मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम रिपोर्ट्स आर प्रिपेयर्ड बाय एवरी सेकेंड कंपनी और द कंपनीज विच आर बिगर कंपनीज राइट, इनफैक्ट CMO ऑल्सो प्रिपेयर देयर मंथली MIS रिपोर्ट। क्यों बनाई जाती है, इट इज प्रिपेयर्ड जस्ट टू ट्रैक द परफॉर्मेंस ऑफ द कंपनी वेयर वी आर। ओके सर, नाउ इफ यू कुड सी इट आउट, दिस इज हाउ द MIS रिपोर्ट लुक लाइक, कि वॉट आर द चेंजेस इन द प्रीवियस मंथ एज कम्पेयर टू द करेंट वन, देन वी नीड टू एक्सप्लेन द रीजन एंड ऑफ ईच एंड एवरी थिंग, कि भैया क्यों चेंज हो रहा है, दिस इज ऑफ वन ऑफ द कंपनी विच इज देयर राइट, योर फेवरेट कंपनी यार, CMO की है, ऐसे क्या कर रहे हो राइट, ठीक है, तो दैट इज वॉट इट इज ठीक है। तो एक MIS रिपोर्ट बनाना पड़ता है विच इज रियली रियली इंपॉर्टेंट। अब ये क्या हो रहा है, ध्यान से समझिए, व्हाई दिस इज रियली इंपॉर्टेंट, बिकॉज प्लीज अंडरस्टैंड, एवरी कंपनी डू वन थिंग एंड दैट इज, हर एक कंपनी को सबसे पहले क्या करना पड़ता है, नंबर्स को प्लान करना पड़ता है, दे नीड टू प्लान द नंबर्स आउट एंड आफ्टर दिस इज डन दे नीड टू एनालाइज द नंबर्स। लेट मी टेक अ स्मॉल एग्जाम्पल, द कंपनी कॉल्ड एज Amazon डिसाइडेड कि भैया आई एम सेलिंग लॉट ऑफ आईफोन्स ऑन माई वेबसाइट, बहुत सारे मैं अपने आईफोन्स बेचता हूँ वेबसाइट पे, Amazon ने बोला, Amazon गॉट एंग्री, Amazon गुस्सा हो गया, थोड़ा सा गुस्सा हो गया, मतलब गुस्सा हो गया, एंड Amazon सेड लेट मी स्टार्ट मैन्युफैक्चरिंग माई ओन आईफोन ऑन माई वेबसाइट, सॉरी ओन आईफोन एंड आई विल सेल इट ऑन माई ओन वेबसाइट, ठीक है। Amazon ने क्या बोला कि अब मैं खुद के आईफोन मैन्युफैक्चर करूंगा और खुद की वेबसाइट पे बेचूंगा। Now the first thing which comes is, ठीक है, you have taken decision, yes, a decision is taken. Now to execute this decision, ध्यान से सुनेंगे, to execute this decision we require a planning, and planning is really important, which is gonna be done by financial planning and analysis team. ध्यान से समझेंगे, financial planning and analysis team. So what they will do? They will financially plan each and everything which will help a company, which will help a company to achieve that target. हाँ जी सर, तो सबसे पहले Amazon ने बोला कि we need to manufacture a phone. Okay, अब चलो let us take a budget that company have a budget of 100 crore rupees. Now, इसमें से company need to do a planning कि how much money will be utilized for purchasing of a land, how much money will be utilized to market the product, how much money will be needed in plant and machinery. So what they are doing, they are planning the things out. And after the every planning is done, finally, they decided to manufacture, say for example, 10,000 phones. 10,000 phones manufacture kiye. And they decided to sell this in a two different locations, which is Hyderabad and Delhi. Two different parts of India, they decided to sell it out. And they said that Hyderabad mein we will sell 6,000 phones, Delhi mein we will sell 4,000 phones.
दिस इज वॉट अ प्लानिंग इज, हम प्लान कर रहे हैं, दिस इज वॉट अ प्लानिंग इज. नाउ आफ्टर द प्लानिंग इज डन कि भैया दिस इज वॉट वी विल डू, एक्चुअल नंबर्स विच वी विल सी. इन हैदराबाद वी वर एबल टू सी द सेल्स ऑफ 4000 फोन्स ओनली, इन दिल्ली वी वर एबल टू सी द सेल्स ऑफ 4000 फोन. नाउ लेट अस सी व्हाट इज द डिफरेंस. देयर इज अ डेल्टा ऑफ 2000 फोन्स हियर, डेल्टा ऑफ सेल. नाउ प्लानिंग एक्चुअल डेल्टा, व्हाई इट इज इंपॉर्टेंट, अब देखना पड़ेगा कि व्हाई द हेल देयर इज अ डिफरेंस ऑफ 2000 फोन. भाई बीके क्यों नहीं, क्यों नहीं बीके ये मुझे बताओ, व्हाट इज द रीजन. And this is what is financially you plan the things. Now you are analyzing. मैंने पहले plan किया, फिर analyze किया. This is what pure FP&A is. You plan the things, then you analyze. You plan the things, you analyze the things. अच्छा अब चलो पहली बात. क्या accounting books में ये numbers कहीं जाएंगे? The answer is no. इल्ले. बट जब हम रिपोर्ट्स बनाएंगे, इन्वेस्टर्स को रिपोर्ट दिखाएंगे, प्रोजेक्शन रिपोर्ट बनाएंगे और किसी को सपने दिखाएंगे फंडिंग के लिए, ग्रोथ के लिए, इन्वेस्टर्स को दिखाएंगे, तो क्या ये नंबर जाएंगे? हाँ, समझ रहे हो. तो दैट इज दैट. आपने काफी बार न्यूज में सुना होगा, मस्ट हैव हर्ड मल्टीपल टाइम, XYZ कंपनी और ओयो कंपनी और स्विगी कंपनी हैव क्लेम्ड दैट दे विल अचीव अ प्रॉफिट ऑफ 200 करोड़ और 300 करोड़ बाय एंड ऑफ 2028 2029. सो यू मस्ट हैव हर्ड ऑफ इट. यस. सो व्हाट दे आर ट्राइंग टू डू, वेरी वेरी सिंपल थिंग, दे आर ट्राइंग टू सेल द प्रोजेक्टेड नंबर्स. नाउ दिस इज द एक्चुअल नंबर्स गाइस, एक्चुअल नंबर्स ये है. अब ये एक्चुअल नंबर कहां से आएंगे, ध्यान से देखेंगे. दिस इज द एक्चुअल नंबर व्हिच इज देयर व्हेन द प्रोडक्ट इज सोल्ड विल बी रिकॉर्डेड बाय अकाउंट्स रिसीवेबल टीम और रेवेन्यू टीम. ओके सर. अब ध्यान से देखिए, व्हेन आई नीडेड अ मनी FP&A गाइस सेड दैट वी विल नीड 100 करोड़ ऑफ रुपीस टू रन द प्रोजेक्ट. किसके पास जाएगा? ट्रेजरी के पास जाएगा. ट्रेजरी बोलेगा इल्ले आई डोंट हैव अ फंड्स. CFO बोलेगा देखो यार वी नीड टू एग्जीक्यूट दिस प्रोजेक्ट एनी हाउ, वी नीड फंड्स. अगेन टू चॉइसेस, आइदर यू विल यूज योर ओन फंड और बोरोड फंड, राइट. अच्छा इसमें बोरोड फंड में क्या कर सकते हो? फर्दर फ्रेश इशूज, take from shareholders, right, or you will take a loan. ठीक है, तो ये सब चीजें linked हैं. Yes, ये हो गया. अब इसके साथ साथ ध्यान से समझिए. Since this FP&A team started executing the project, they started incurring some of the expenditures on plant and machinery. Expenditure किया, payable teams को पता पड़ेगा क्योंकि पैसा तो देना पड़ेगा. And इसके साथ साथ, once you purchase anything, you will get an input credit, IDT team. Once you make a sale, you will get a debtors. Parallelly, DT का क्यों आ जाएगा? बिकॉज TDS काट के दे सकता है कोई डेटा, राइट. तो दैट इज वॉट वी नीड टू सी एट ऑल. नेक्स्ट, एवरीथिंग विल बी मॉनिटर्ड ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम एज एंड व्हेन द ऑडिट स्टार्ट्स. इंटरनल ऑडिटर आएगा, देखेगा, ओ माई गॉड द प्रॉपर कोटेशंस वर नॉट इन्वाइटेड व्हेन द मशीनरी वॉज परचेज्ड, राइट. जो पर्सन कर रहा था उसने उस पर्सन से ले लिया जिसका उसका रिलेटेड था या रिलेटेड पार्टी ट्रांजेक्शन हो गया. So what is going to be happening? Internal audit में ये पकड़ा गया, समझिए. And everything is going to be prepared and presented to the investor in the form of a investor report. This is one of the investor report, MIS report, which is going to be given to the right. So that is what every functions are interrelated to each other. I hope यहाँ तक के सबको clear है. Everybody must have understood it out कि how every function is interrelated to each other here. Yes sir. चलो सर एक और चीज बताता हूँ. व्हेन एवरी कंपनी व्हेन मोस्टली विल मूव टू फाइनेंस डोमेन, यू विल फाइंड आउट दिस टाइप ऑफ कैलेंडर्स विच आर देयर. दिस इज कॉल्ड एज अ MIS कैलेंडर. मतलब क्या होता है, देखो कि कौन सी डेट को कौन सा टास्क परफॉर्म करना होता है. बिकॉज एवरी मंथ देयर इज अ फिक्स्ड रिपीटेटिव टास्क विच नीड टू बी रन. जैसे कि फॉर एग्जाम्पल एवरी मंथ यू नीड टू फाइंड आउट अ GST रिटर्न. फिक्स टास्क है, करना ही करना है. नहीं करोगे, गवर्नमेंट निर्मला दीदी दंग कर डालेगी आपको, राइट. बाद में देख रहे होगे तो पता नहीं कौन सी दीदी और भैया आपको मिलेंगे, बट यस दैट इज वॉट इट इज. Right, so this is why you will find out in MIS calendars, which is prepared in a lot of companies. When you will move for industrial training, you will find out that your company will be preparing this type of MIS calendar. You will get this type of MIS calendar. That is one. Now let me show you one of the very interesting thing, which will help you understand one concept in a very nice way. Okay, so let me just show it to you.
How does this look like? Just give me a fraction of it. Okay. I hope you guys are able to see my screen. Now, the first very basic thing is, ऐसा मत देखो भाई, मैकबुक पे वैसे ही एक्सेल नहीं चलता, तो यू गाइज आर सपोज टू हैव योर प्रॉपर लैपटॉप. राइट, आई एम रिकॉर्डिंग फ्रॉम अ मैकबुक. मैं वो सब्सक्रिप्शन आता नहीं है उसका भाई, और लेने के भी कोई फायदा नहीं है, क्योंकि मैक में एक्सेल चला के कोई मतलब नहीं है. ठीक है, नाउ लेट मी जस्ट शो इट टू यू. वेरी इंटरेस्टिंग थिंग, दिस इज अ ट्रांजेक्शन विच इज रिकॉर्डेड बाय वन ऑफ द कंपनी विच इज कॉल्ड एज अ सेल्स ट्रांजेक्शन. दिख रहे आपको काफी सारे पर्सन को इन्होंने फोन भेजा है, अरुण को भेजा है, प्रिया को भेजा है, अमन को भेजा है, रिया को भेजा है, एंड ऑल दोस पीपल. नाउ द फर्स्ट वेरी इंटरेस्टिंग थिंग हियर इज दिस इज व्हाट इज कॉल्ड एज अ बेस डेटा. एक डेटा आपको दिया हुआ है जहां पे यू विल गेट अ ट्रांजेक्शंस लिस्ट ऑफ एंटायर पीपल जिन जिन को सेल हुआ है. नाउ इफ यू आर ज्वाइनिंग अ अकाउंट रिसीवेबल टीम, राइट, और इफ यू आर ज्वाइनिंग अ रेवेन्यू टीम, योर रोल विल बी टू रिकॉर्ड दिस ट्रांजेक्शंस. इस ट्रांजेक्शन को आपको एक रिकॉर्ड करके एक पूरा सेल्स बुक करना पड़ेगा. हाँ जी सर. नाउ दिस इज प्योरली बेस्ड ऑन एक्चुअल नंबर, जो एक्चुअल हुआ है उसके बेसिस पे मेरे को सेल्स बुक करना पड़ेगा. बट प्लीज अंडरस्टैंड दिस इज नॉट दैट सिंपल. ये जितना सिंपल आपको दिख रहा है इतना सिंपल है नहीं. ठीक है, दिस फाइल इज समथिंग विच आई विल बी शेयरिंग विद यू गाइस ऑन अ डे टू सेक्शन. योर सेकेंड होमवर्क फॉर टुडे इज, इफ यू आर रियली इंटरेस्टेड टू गेट इन टू फाइनेंस डोमेन, यू नीड टू पास द सेल्स एंट्री. You need to pass the sales entry for this transactions which are there. ठीक है, इस details की आपको sales entry pass करनी है. ठीक है, now इसमें आपको दो तीन चीजें ध्यान में रखनी है जब भी आप sales entry pass कर लोगे. अगर आपने sales entry pass कर ली तो आपको salute दूंगा, salute, right? चलो, इसमें सबसे पहले आपको assume करना है कि आप कौन से state के based हो. You are based out of state called as महाराष्ट्र. Okay? GST rate on all the products, you need to assume it as 18%, right? The price if you could see is including GST. Okay, prices including GST. Date on which you are passing an accounting entry, is 31st of January 2023. Okay. ये चार कंडीशंस है जो मैंने यहाँ पे आपको लिख दी है, राइट. स्टेट इज महाराष्ट्र, प्राइस जो आ रहा है वो इंक्लूडिंग ऑफ जीएसटी है, राइट. जीएसटी रेट इज 18%. डेट ऑन विच यू नीड टू पास एन अकाउंटिंग एंट्री इज 31st January 2023. ठीक है, डन, परफेक्ट. तो ये आप करके रखिए, ये आपका आज का पहला वर्क है. ओके, इसका आंसर नेक्स्ट सेल्फ लेक्चर में आई जस्ट डिस्कस इट आउट, हाउ यू आर गोना बी पासिंग एन अकाउंटिंग एंट्री. बहुत इंपॉर्टेंट है, एक इंटरव्यू क्वेश्चन भी है. नाउ लेट अस सी दिस इज हाउ द टिपिकल एमआईएस रिपोर्ट लुक लाइक. काफी सारी कंपनीज इस तरीके से भी एमआईएस रिपोर्ट्स बनाती है व्हेन यू आर डिस्कसिंग विद इन्वेस्टर्स. सो दिस इज हाउ द नंबर्स आर गोना बी प्रेजेंटेड. नाउ लेट मी डिस्कस इट आउट. से फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, से फॉर एग्जाम्पल राइट कर देते हैं. से फॉर एग्जाम्पल यू आर इन टू एन FP&A टीम, फाइनेंशियल प्लानिंग एंड एनालिसिस टीम. Since you are sitting with investors, investors को आप ये report दिखा रहे हो, बोला सर पिछले महीने my numbers of January 22 where I was making a revenue of 43.51 crore, in 22 February it has reduced to 31.69. Investor will of course get angry. आप reason दोगे कि सर why the hell there was a reduction in the revenue. One reason you can give, sir, 3 days कम हो गए हफ्ते के, या there are 3 days reduction, sorry, in a month, so that is why the revenue was decreased. Plus you will say that कि सर sales हमने नहीं किया था जनवरी में, हमने सेल किया था, न्यू ईयर ऑफर था, blah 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 blah. इन्वेस्टर बोलेगा ठीक है यार, एवरीथिंग इज ओके, बट आई वॉन्ट टू इंक्रीज दिस रेवेन्यू नंबर्स एंड मार्च नंबर विच आई एम एक्सपेक्टिंग इज अ 50 crore का सेल. मैं 50 crore का सेल एक्सपेक्ट कर रहा हूँ. यू नीड टू प्लान एंड अचीव दिस नंबर्स आउट. इन्वेस्टर्स की बातें बता रहा हूँ, कैसे सोचता है इन्वेस्टर. इन्वेस्टर बोलेगा बेटा 50 crore का नंबर आपको लेके आना है, यू आर एन FP&A गाय, यू आर अ प्लानिंग गाय. ओके, इन्वेस्टर विल आस्क यू फर्दर कि व्हाट इज समथिंग विच यू नीड टू अचीव द 50 crore. आप बोलोगे सर मेरे को टीम बनाना पड़ेगा. बेटा पैसे दिए ना, आई हैव गिवन यू मिलियंस ऑफ करोड्स ऑफ रुपीज. इन्वेस्टर व्हाट द हेल यू आर डूइंग, एक 50 crore का रेवेन्यू नहीं कर रहे हो बेटा, 500 crore की फंडिंग आपको दी हुई है, व्हाट द हेल यू आर डूइंग. इन्वेस्टर विल गेट एंग्री.
इन्वेस्टर आपको एक टारगेट देगा। ना एफपीए ने गया क्या मिला, राइट, 50 करोड़ का टारगेट मिला है। अब वो बैठ के करेगा प्लानिंग कि व्हाट ऑल द हेल आई नीड टू अचीव दिस टारगेट ऑफ 50 करोड़। चलो मेरे को सेल्स में एक हीरो को हायर करना पड़ेगा, या मुझे एक मार्केटिंग कैंपेन चलाना पड़ेगा, आई नीड टू इंक्रीज माई सेल्स टीम, आई नीड टू इंक्रीज माई फाइनेंस टीम एंड ब्ला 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 ब्ला। तो क्या कर रहा है वो, प्लानिंग कर रहा है, राइट। नंबर मिला, टारगेट मिला, प्लान करेगा उसको, राइट। अब प्लानिंग करने के बाद हमेशा मंथ एंड पे एक एक्चुअल नंबर आएगा, राइट। लेट अस सी, है ना, लेट अस सी व्हाट इज द एक्चुअल नंबर हियर, राइट, अनहाइड करते हैं इसको। हाँ, अब मार्च का एक्चुअल नंबर आ गया 40 करोड़ का, राइट। मार्च का एक्चुअल नंबर आ गया 40 करोड़ का, एक सेकंड अनहाइड कर लेते हैं। मार्च का एक्चुअल कम नंबर आया 40 करोड़, राइट। इन्वेस्टर्स ने बोला था बेटा 50 जाना चाहिए था 10, राइट। अब डेल्टा है इसमें 10 करोड़ का। इन्वेस्टर फिर भड़केगा, बोलेगा इसका मेरे को रीजन और एनालिसिस दीजिए, रीजन और एनालिसिस दीजिए। डू यू रिमेंबर आई हैव शोन यू वन ऑफ द रिपोर्ट, डू यू रिमेंबर अभी आपको मैंने एक रिपोर्ट दिखाया था। काफ़ी बार इस तरीके की भी एक रिपोर्ट बनती है, राइट, विच इज़ देयर, विच इज़ गोना बी, एक सेकंड, इस तरीके की रिपोर्ट जहाँ पे आप पूरा आप यू आर गोना बी क्रिएटिंग अ वेरियंस एनालिसिस एंड यू नीड टू एक्सप्लेन ईच एंड एवरी चेंज टू एनालिसिस, राइट। तो व्हाट आई एम ट्राइंग टू एक्सप्लेन यू आउट is very interesting function and that is more of FP&A function. How does an FP&A or business finance function work? नाम में ही समझ में आता है, financially planning and analysis. Okay sir. So then what is the role and what is the R2R role? सर ये क्या होता है फिर? R2R role का मतलब होता है बेटा record to report. ध्यान से समझेंगे. सॉरी स्क्रीन हो सर बता। आर टू आर का रूल का मतलब क्या होता है बेटा? आर टू आर का मतलब होता है रिकॉर्ड टू रिपोर्ट, मतलब कि यू नीड टू रिकॉर्ड द ट्रांजेक्शन टिल द टाइम इट इज शोन इन अ प्रेजेंटेबल मैनर विच इज रिलेवेंट फॉर अ रिपोर्टिंग। डू यू रिमेंबर अभी मैंने आपको एक बहुत सारे ट्रांजेक्शन का लिस्ट दिखाया था, मल्टीपल सेल्स वर देयर टू अमन एंड अदर पीपल आउट, यस। तो यू नीड टू रिकॉर्ड द ट्रांजेक्शन एंड रिपोर्ट इट इन अ बेटर वे, है ना। आपको इसको रिकॉर्ड करना, रिकॉर्ड करके रिपोर्ट करना पड़ेगा, मतलब मोर ऑफ अकाउंटिंग एंड बुक कीपिंग जॉब। इफ यू नॉट इंटरेस्टेड इन टू दिस आर टू आर रोल में मत जाना, राइट। जनरली वेन यू आर क्वालिफाइड सी ए यू विल बी गाइडिंग लॉट ऑफ पीपल आउट टू रिकॉर्ड द ट्रांजेक्शन एंड स्टफ एंड यू विल मॉनिटर दिस, ठीक है। तो दैट इज वॉट इट इज। नाउ कंट्रोलरशिप क्या होता है? जनरली अ कॉम्बिनेशन ऑफ दिस थ्री रोल इज कॉल्ड एज अ कंट्रोलरशिप फंक्शन। समटाइम्स यू माइट फाइंड जी एल एन एम आई टीम विल बी ऑल्सो इंक्लूडेड ह्योर इन द कंट्रोलरशिप फंक्शन, ओके सर। वॉट इज अ मैनेजमेंट ट्रेनिंग? मैनेजमेंट ट्रेनिंग बढ़िया ही मीठे तरीके से आजकल मार्केट में चल रहा है एंड इट इज सोल्ड इन सच अ मैनर दैट पीपल गेट अट्रैक्टेड टू इट। यू नो वॉट दे आर ट्राइंग टू से? मैनेजमेंट ट्रेनिंग में बोलते हैं वी विल हायर यू एज इफ वी विल पुट यू अक्रॉस मल्टीपल बिजनेस फंक्शन एंड विल गिव यू रोटेशन अक्रॉस मल्टीपल बिजनेस फंक्शन। मतलब क्या? अभी मैं आपको काम करवाऊंगा ट्रेजरी में, 6 महीने बाद आपको काम करवाऊंगा एफपीएनए में, 6 महीने बाद आई विल आस्क यू टू वर्क ऑन जीएल एन एम आई स्टीम एंड आफ्टर 2 इयर्स 3 इयर्स वी विल डिसाइड बेस्ड ऑन योर अंडरस्टैंडिंग एंड बेस्ड ऑन योर इंटरेस्ट विच डोमेन यू आर एक्साइटेड फॉर एंड ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम विल रोटेट यू अक्रॉस अ बिजनेस फंक्शन एंड वी सी यू एज अ सीएफ ऑफ अ कंपनी आफ्टर 8 to 10 years। दैट इज वॉट आर गोल इज। तो वॉट इज दिस फंक्शन? मैनेजमेंट ट्रेनी फैंसी टर्म है, अभी नहीं मिलेगा इंडस्ट्रियल ट्रेडिंग में, बट आफ्टर यू क्लियर योर सी एग्जाम दे माइट ऑफर यू सम ऑफ द ऑफर एंड तो दैट टाइम यू कैन ऑल्सो निगोशिएट दैट सर विल आई गेट अ रोटेशन अक्रॉस अ बिजनेस वर्टिकल्स और अक्रॉस डिफरेंट बिजनेस वर्टिकल्स, राइट। दैट इज टाइप ऑफ निगोशिएशन यू नीड टू डू व्हेन यू आर क्वालिफाइंग योर जर्नी आउट एंड डोंट वरी, तब आप जी आर में आओगे तो आई विल डेफिनेटली गाइड यू आउट कि हाउ डू यू निगोशिएट फॉर दिस बिकॉज दिस इज रियली इंपॉर्टेंट। तो मैनेजमेंट ट्रेनिंग फंक्शन होता है, कुछ लोग इसको फाइनेंस भी कहते हैं। Now please understand, the growth trajectory of going into a finance domain is you become a CFO. A growth trajectory होता है कि सबका सपना होता है I want to become and join the Unilever and I want to join XYZ company and want to become a CFO, Vedanta and other companies which are there. What are major exit options you will find it out when you start your career from finance domain? Mostly you will move into the different business verticals or different domains or subdomains of finance domain. मतलब क्या? मैंने अकाउंट रिसीवेबल से स्टार्ट किया, आई मूव टू एफपीएनए। आई विल टेल यू माय स्टोरी। आई वर्क्ड विद उड़ान, उड़ान में आई वाज वर्किंग इनटू अकाउंट रिसीवेबल टीम, रेवेन्यू टीम में काम किया। आई वर्क्ड हियर फॉर 18 मंथ्स, राइट। मैंने ट्रांसफर लिया 1-2 महीने के लिए, आफ्टर दैट आई लेफ्ट, तो आई गॉट अ ट्रांसफर इनटू एफपीएनए। जनरली यही आपका लेटर रहेगा, राइट। दिस सेक्टर्स मोस्टली विल बी एबल टू इजिली मूव इट अप। सर व्हेन आई एम अप्लाइंग फॉर अ फाइनेंस डोमेन
What is expected from me as an industrial trainee? And how would I come to know which role is offered to me? That is something you need to ask to a company. But what is something which is going to be expected from me when I'm going for an interview for a finance domain? Chalo, let us see some of the skill sets recommended for a finance domain. The first and most important skill sets I would highly recommend if you're going to a finance domain is, if possible, complete your study for a CA final FR syllabus. CA final ki FR ki padhai izzat se nipta lijiye. Whichever domain you want to get into, FR is highly recommended. Uske baad I would recommend AFM. AFM or SFM, whatever you say it out. Right? In those subjects ka aapko bahut zyada edge milega when you will go to an any of the industrial training. Right? Especially FR, because a lot of companies will be focusing your interview questions on Ind AS. This may be 3-4 Ind AS, Ind AS 115, 116, 109, right? Or Ind AS 12 is a bahut zyada aap pe focus kiya jayega. Inventories, all this focus will be there on the Ind AS. So Ind AS knowledge is highly recommended when you're going into this. Second, very interesting, sir. Agar aapko practical Ind AS aa gaya, right, if you know, sir, how to implement this Ind AS practically, if you have worked into an articleship into that Ind AS very practically, right, or aapne kahi kisi client ka financial statements ya baki cheeze banayi hai, to thoda bahut edge mil jayega. सर मैंने तो नहीं बनाया, आर्टिकलशिप वॉज ऑफ स्मॉल फॉर्म. रूल ध्यान में रखेंगे, गोल्डन रूल दे रहा हूं, थिंग्स कैन बी लर्नड. देखो बेटा, थोड़ा बहुत आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा अपने टाइम का, अपने एफर्ट्स का और अपने कुछ पैसों का. राइट, जब भी आप किसी करियर को बिल्ड करना चाहते हो, जैसे आप सीए में आए हो, आप क्या कर रहे हो, अपना टाइम इन्वेस्ट कर रहे हो, थोड़ा बहुत पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो. राइट, तो उससे आपको एक अच्छी लर्निंग मिल रही है और एक अच्छा करियर बन रहा है. नाउ व्हाट इज समथिंग यू नीड टू डू, वेरी इंपॉर्टेंट. अगर आपको चीजें नहीं आती हैं तो चीजें सीखे, थिंग्स कैन बी लर्न. रोने का नहीं, रोने वाले लोग आगे नहीं जाएंगे. इफ यू विल क्राई, यू विल नॉट गो अहेड इन योर करियर. तो सबसे पहले सर, आपका इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग का क्या कहते हैं, इंडेस में काम नहीं किया, कोई बात नहीं. देखो मेरी वेबसाइट पे जाना, वहां पे आपको मास्टर क्लास मिलेगी, इंडेस मास्टर क्लास. सर स्टैट ऑडिट ढंग से नहीं आता है, कोई बात नहीं, स्टैट ऑडिट मास्टर क्लास भी है. अच्छा, फाइनेंस को और डिटेल में सीखना है, और अच्छे से सीखना है, तो फाइनेंस मास्टर क्लास भी है. हर एक डोमेन की मैंने मास्टर क्लास बना के रखी आपके लिए. जैसे ये क्लास बन रही, वैसे हर एक डोमेन की मास्टर क्लास है, जहां पे हर एक चीज मैंने आपको प्रैक्टिकली बढ़िया तरीके से आपको सिखाई है. मजा आ जाएगा, ठीक है. मैं दिखाऊंगा कैसे क्या आपको वो हेल्प करेगी, बट अभी समझिए. अब मुझे चाहिए नॉलेज इन डेज का. इसके साथ साथ अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है. रेवेन्यू रिकॉग्निशन पे फेवरेट क्वेश्चन पूछेंगे. इसके साथ साथ सर, अपने इंटरव्यू में दे विल ट्राई टू आस्क यू, आर यू अवेयर ऑफ सम ऑफ द अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर्स व्हिच आर देयर. ठीक है, दे विल एक्सपेक्ट यू to have a good accounting software. अब generally आप किसी finance domain के लिए companies में you'll go, तो ऐसी चिंदी पिंदी company में तो नहीं जाओगे जहाँ tally चला रहे. So sorry, don't take it otherwise. But yes, your dream is to get into bigger companies, right? You'll try to focus on the companies, and generally the bigger companies will use 2-3 types of softwares. SAP, Oracle, Microsoft का Dynamics which is there. These are the 3 major softwares which will be used by them. थोड़ा बहुत experience of SAP is recommended, right? And mostly if you could see, right, मैंने एक अच्छा काम किया है. कुछ इंटरव्यूज में दे विल ट्राई टू आस्क यू दिस. व्हाट इज दिस सर? दे विल आस्क यू सम ऑफ द एसएपी टी कोड्स. आपने बोला कि सर आपने रेज्यूम जब हम देखेंगे तो कुछ बच्चे अपने रेज्यूम में क्या लिख देंगे, एसएपी उनको नॉलेज आता है. बेटा मेरे जैसा इंटरव्यू रहा, द फर्स्ट क्वेश्चन आई विल आस्क यू, व्हाट इज द टी कोड फॉर ओपनिंग ऑफ अ जीएल लाइन आइटम और जीएल अकाउंट. हाउ डू आई चेक अ वेंडर बैलेंस, राइट? हाउ डू आई चेक अ कस्टमर डिस्प्ले, उसका टी कोड बताइए मुझे. ये टी कोड्स थोड़े बहुत देख लेना, व्हिच इज देयर, इट विल हेल्प यू आउट, राइट? तो दैट इज वन. सेकंड सर, मेरे को नहीं किया है, मैंने आर्टिकल जब टी कोड एसीपी यूसीपी नहीं किया, बेटा सेम रूल, थिंग्स कैन बी लर्न. ठीक है, थोड़ा बहुत सीख लोगे तो एज मिलेगा, नहीं सीखोगे तो किसी और को एज मिलेगा, क्योंकि रूल बड़ा सिंपल है. अगर आप नहीं करोगे तो कोई और करेगा. इफ यू आर नॉट डूइंग इट, समवन एल्स इज डूइंग इट और समवन एल्स हैज डन इट. तो थोड़ा सा एज लेके जाओ, सीवी को स्ट्रांग बनाएंगे तब जाके मिलेगा ना इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग, क्योंकि 1000 लोग अप्लाई करेंगे. देखो ध्यान से समझिए, 1000 लोग अप्लाई करेंगे, 1000 के 1000 को भी मिल सकती है इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, राइट? बट मैं सच बताऊं, 1000 में 500 को मिलेगी, उसमें भी 100 लोगों को ही उनके डोमेन्स मिलेंगे, बिकॉज फाइट है भाई, फाइट है, प्लीज अंडरस्टैंड दस. सबके सबको बीसीजी नहीं मिल जाएगा, प्लीज अंडरस्टैंड दस. यू नीड टू शोकेस दैट यू आर द बेस्ट. हाउ डू यू प्रूव यू आर द बेस्ट? बट शोइंग इट इन योर रेज्यूमे भाई. ये डॉक्यूमेंट मेरा रेज्यूमे बताएगा कि भाई मैं लोगों से अच्छा हूँ, बात खत्म, राइट? और ये दिखाएगा जहां पे आपके स्किल सेट्स रहेंगे ना, स्किल्स बोलेंगे भाई अपने स्किल्स, कि मैं लोगों से अच्छा, तब आप आगे बढ़ पाओगे. प्लीज पुट इट इन योर हेड वेरी क्लियरली.
वही घिसा पीटा रेज्यूमे, सबका कॉपी पेस्ट रेज्यूमे, इफ यू विल मेक इट आउट यू विल रीच नोवेयर। इफ यू आर रेडी टू वर्क हार्ड देन ओनली वॉच दिस सेशन, और मैं सच बता रहा हूँ क्योंकि आपको मेहनत करनी पड़ेगी। जितने भी लोग आप देख रहे हो राइट, अभी मैं आपको लिस्ट दिखाता हूँ, आई विल शो यू द लिस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स दोज़ हू हैव गॉट प्लेस इनटू द बेस्ट कंपनीज ऑफ वर्ल्ड। ये सब मेरे स्टूडेंट्स हैं राइट, जिन्होंने से मैंने काफी सारी बात की है, और देखो राइट अच्छे अच्छे कंपनीज में प्लेस हुए हैं भाई। क्रेडिट्स उसमें इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग किए नोमोरा में, प्लेस हुए गोल्डमैन में किए, एटमबग ज्वाइन किए, डीबीएस में ज्वाइन किए, इंडियन एक्सिम में ज्वाइन किए राइट, नाइका में आडी इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग किए, एचयूएल ज्वाइन किए, एचएसबीसी में किया, ब्लिंकिट ज्वाइन किया, आप देख रहे हो। तो दिस इज व्हाट इट इज गाइस, ये आपके लिए तभी पॉसिबल रहेगा जब आप ध्यान से सुनेंगे, अपने स्किल्स पे काम करेंगे, अपने रिज्यूमे को कुछ अलग दिखाएंगे गाइस। प्लीज अंडरस्टैंड इट बिफोर इट इज लेट राइट। आप यहां तक आ गए हो मतलब आप करियर में सीरियस हो राइट, एंड दैट इज व्हाई यू आर वॉचिंग दिस सेशन। चलो अब आगे बढ़ते हैं ऐसे पे टी कोड के रिगार्डिंग। अच्छा स्किल्स पे हम बात कर रहे थे, क्या क्या स्किल्स मेरे को लगेगी। हाँ जी सर, तो थोड़ा बहुत SAP का नॉलेज देख लीजिएगा। अगर आप SAP का कोर्स भी एक्सप्लोर कर रहे हो तो मेरे वेबसाइट पे अवेलेबल है SAP फीको कोर्स, वो आप देख सकते हो विच इज देयर राइट। अगर नहीं देखना है तो यूट्यूब पे भी काफ़ी सारे वीडियोज है, आपको वो मिल जाएंगे। हाँ फिर डेटा एनालिसिस टूल, काफ़ी ज़्यादा नॉलेज ऑफ पावर बी आई, टैबलो, और आजकल SQL प्लस पाइथन का भी काफ़ी ज़्यादा नॉलेज रिकमेंडेड है राइट। तो पाइथन अगर आपको आता रहा, पाइथन फॉर फाइनेंस, हाउ डू यू ऑटोमेट द थिंग्स, हाउ डू यू रिड्यूस द मैनुअल रिपीटेटिव टास्क, समथिंग लाइक इट, ठीक है। तो सब चीज़ों का स्किल सेट्स आपके पास सही रहेगा। मेरे वेबसाइट पे मैंने क्या किया, काफ़ी सारे कस्टमाइज कोर्स बनाया विच इज रिलेवेंट फॉर अ फाइनेंस स्टूडेंट और अ CA स्टूडेंट्स। बाकी जगह क्या होता है वो सब ऐसे जनरिक, MBA वाले को भी है, इसको भी है, उसको भी है, जनरिक नहीं भाई, अपन एकदम CA स्पेसिफिक काम करते हैं। चलो तो आगे बढ़ते हैं राइट। फर्स्ट डोमेन मैंने देख लिया, अकाउंट रिसीवेबल मेनली, यहाँ पे यू विल बी आस्क्ड क्वेश्चन रिलेटेड टू Ind AS, एंड वेयर यू विल बी आस्क्ड समथिंग रिलेटेड टू डेटर्स प्रोविजनिंग राइट। डेटर्स प्रोविजनिंग कैसे होता है, Ind AS 115 फेवरेट रहेगा, 5-step मॉडल वन ऑफ द फेवरेट इंटरव्यू क्वेश्चन आस्क, व्हाट आर द 5 steps ऑफ Ind AS 115 पूछा जाएगा, पढ़ लीजिएगा। टेबल्स में दे विल बी आस्किंग यू, अच्छा आर्टिकलशिप के रिगार्डिंग एक फेवरेट इंटरव्यू क्वेश्चन बता रहा हूँ, प्रोटिप ध्यान से सुनिए। दे विल आस्क यू व्हाट इज द, व्हेन यू आर डूइंग एन ऑडिट, जब आप किसी का ऑडिट कर रहे थे, और व्हेन यू आर डूइंग एन आर्टिकलशिप, हैव यू एनकाउंटर्ड एनी प्रॉब्लम और हैव यू एनकाउंटर्ड एनी इशू राइट ड्यूरिंग द क्लाइंट, एंड हाउ डिड यू ओवरकम इट, ये फेवरेट क्वेश्चन है, ठीक है। मैंने आपके लिए क्या किया है, कोर्स के अंदर जैसे जाओगे डे टू पे आपको एक इशू लिस्ट दिखेगी, ठीक है, आपको एक इशू लिस्ट दिखेगी और उसको कैसे रिजॉल्व किया जाता है वो भी मैंने दिया हुआ है। डे टू पे आप जैसे ही जाओगे, कहाँ पे सर, LMS में जाना है आपको, LMS में जैसे ही आप जाओगे वहाँ पे आपको दिख जाएगा। इन द फर्स्ट लेक्चर आई ऑलरेडी टोल्ड यू कहाँ पे आपको LMS और कैसे मिलेगा। अब आ जाते हैं अकाउंट्स पेबल इन दिस। देखो इन्वेंट्री पे व्हेन यू आर डीलिंग विद, दे विल आस्क यू हाउ डू यू वैल्यू एन इन्वेंट्री राइट, प्रोविजनिंग कैसे होता है, इन्वेंट्री एजिंग कैसे बनता है, ऑल दिस थिंग्स विल बी आस्क्ड टू यू। एक्सपेंसेस रिलेटेड बुकिंग पूछेगा, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन कंटिजेंट लाइबिलिटी एंड कंटिजेंट एसेट, फिक्स असेट शेड्यूल कैसे बनता है, फ्यू थिंग्स दे विल आस्क यू रिगार्डिंग फिक्स असेट, व्हाट इज शेड्यूल टू राइट, व्हाट आर द रेट्स, डेप्रिसिएशन रेट, कैन वी चेंज द डेप्रिसिएशन रेट, कैन वी चेंज द मेथड ऑफ डेप्रिसिएशन, ये सब क्वेश्चन आस्क किए जाएंगे। हाउ डू यू बुक एन अकाउंटिंग एंट्रीज, कुछ अकाउंटिंग एंट्री बेस भी क्वेश्चन आते हैं इसमें और इसमें, तो गड़बड़ मत कर देना। ट्रेजरी इज वन ऑफ द वेरी इंटरेस्टिंग फंक्शन वेयर दे विल आस्क यू सम क्वेश्चंस रिलेटेड टू इन्वेस्टमेंट्स, हाउ डू यू इन्वेस्ट दैट मनी, सपोजिंगली दे विल आस्क यू, इमेजिन अ कंपनी हैव 100 crore ऑफ अ फंड, कहाँ पे इन्वेस्ट करेगी बताओ, वेरी गिव अ सजेशन वेरी द कंपनी कैन इन्वेस्ट दिस 100 crore ऑफ रुपीज। अच्छा आप ध्यान से सुनिए, क्वेश्चन इनकम्प्लीट है, कहाँ इन्वेस्ट करेंगे आप बताइए बेटा। सबसे पहले आपको उनको पूछना पड़ेगा व्हाट इज द ड्यूरेशन फॉर विच यू नीड टू इन्वेस्ट एंड व्हाट इज योर रिस्क एपेटाइट, ये दो चीजें आपको उनको पूछनी पड़ेगी। तो दैट इज अ टू थिंग्स यू नीड टू आस्क देम। देन दे विल आस्क यू सम क्वेश्चंस रिलेटेड टू वर्किंग कैपिटल, यस वर्किंग कैपिटल, रेशियोज रिलेटेड क्वेश्चन पूछेंगे, रेशियो रिलेटेड, रेशियो का एक मेरा बहुत ही शानदार वीडियो डला हुआ है यूट्यूब पे, वो आप सर्च कर सकते हो राइट, और मैंने उसका क्यू आर कोड इन्वेस्टमेंट बैंकिंग के इस पे भी दिया हुआ है। कहाँ पे दिया है सर, इन्वेस्टमेंट बैंकिंग पे आप जैसे ऊपर जाएंगे वहाँ पे आपको क्यू आर कोड दिखेगा फॉर रेशियो एनालिसिस, सर्च करोगे मिल जाएगा, या लिख दीजिए रेशियो एनालिसिस बाय CA शिवम पलन या CA मोक, आपको मिल जाएगा वीडियो, मेरा वीडियो देख लेना, ठीक है सर। इसके रिगार्डिंग फिर फ्यूचर फॉरवर्ड्स डेरिवेटिव्स के रिगार्डिंग थोड़ा बहुत क्वेश्चन पूछेंगे, इफ यू आर इंटरेस्टेड इन टू अ ट्रेजरी टीम राइट विच इज देयर, तो इसके रिगार्डिंग आपको क्वेश्चन पूछेंगे। ओके FP&A पे आते हैं राइट, बिजनेस फाइनेंस और FP&A,
लेट अस ऑल्सो पैरेलली कम टू बिजनेस फाइनेंस एंड FP&A। कोई मुझे पेज नंबर बताओ यार फटाफट फटाफट फटाफट। पेज नंबर 41 पे डिटेल्स लिखी सर आपने। ओके सर, ये रहा FP&A। देखो FP&A वन ऑफ द वेरी इंटरेस्टिंग थिंग और वन ऑफ द वेरी इंटरेस्टिंग स्किल सेट नीडेड इन FP&A इज SQL। अगर आपको SQL का नॉलेज रहा FP&A में तो बहुत एज मिलेगा। क्यों? ध्यान दीजिए राइट, ये चीज़ें जितनी जल्दी समझ जाए उतना अच्छा है। क्यों सर? क्योंकि देखो क्या होता है, कोई भी एक Amazon में से फॉर एग्जांपल वन ट्रांजेक्शन इज हैपनिंग। ओके सर, तो ये ट्रांजेक्शन का पूरा डेटाबेस राइट, ये ट्रांजेक्शन की जो भी डिटेल्स है वो मुझे डेटाबेस में स्टोर करना पड़ेगा कि कस्टमर का एड्रेस क्या है, किस मोड से पेमेंट किया है, किस टाइम पे खरीदा है, एवरी डैम थिंग, कौन सा प्रोडक्ट खरीदा है, कौन सा कलर का खरीदा है, सब कुछ तो एक डेटाबेस में स्टोर करना पड़ेगा। एंड सिंस FP&A इज मोर टुवर्ड्स फाइनेंशियली प्लानिंग एंड एनालिसिस, अरे एनालिसिस तब कर पाओगे ना जब डेटा होगा तुम्हारे पास। हाँ जी सर, अब इस डेटाबेस से मुझे डेटा को एक्सट्रैक्ट करना है। ध्यान से सुनिए, इस डेटाबेस से मुझे डेटा को एक्सट्रैक्ट करना है तो उसके लिए मुझे स्किल सेट चाहिए SQL का। सर एक्सट्रैक्शन के लिए रन करना पड़ता है क्वेरी, कुछ तो रन करना पड़ेगा ना जिससे वो डेटा वहां से बाहर निकलेगा। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे बहुत बड़ा समुंदर है, एक समुंदर में से पानी बाहर निकालना है तो लोटा चाहिए, मग्गा चाहिए, कुछ तो चाहिए। इन सिमिलर वे इस डेटाबेस में से डिटेल्स आपको अपने हिसाब से निकालना है तो क्वेरी रन करना पड़ेगा। तो वंस यू रन अ क्वेरी कहाँ पे आती है? SQL में राइट, SQL से आप सीखते हो। SQL का नॉलेज रहेगा तो एज मिलेगा, थोड़ा बहुत फाइनेंशियल मॉडलिंग का भी आपको एक एज मिलेगा अगर फाइनेंशियल मॉडलिंग आता है तो, दैट इज देयर। और डेटा एनालिसिस का भी आपको अगर नॉलेज है जैसे कि पावर बी आई, SAP, टैबलो, थोड़ा बहुत तो आपको एक एज मिल जाएगा। ठीक है, तो दैट इज व्हाट इट इज। इसके इंटरव्यू क्वेश्चंस क्या है ये एक बार गो थ्रू आप करेंगे जिससे आपको एक बहुत बढ़िया एज मिलेगा। चलो आ जाते हैं फाइनेंस डोमेन में फिर से। ठीक है, फ्यू ऑफ द कंपनीज विल ऑल्सो ऑफर यू इंटरनल ऑडिट डोमेन। सर क्या बात कर रहे हैं, कुछ कंपनीज आपको इंटरनल ऑडिट में भी डाल सकती है। अच्छा, ऐसा भी हो सकता है? बिल्कुल हाँ। लेट मी एक्सप्लेन यू इन शॉर्ट व्हाट इज एन इंटरनल ऑडिट। इंटरनल ऑडिट तीन चीजों के बारे में बात करता है। वो बात करता है व्हाट इज प्रोसेस, व्हाट आर the risk involved in the process, लिख लीजिए इंटरव्यू में काम आ जाएगा। एंड थर्ड, what are the controls, what are the controls addressing those risk। किसी भी ट्रांजेक्शन का, किसी भी चीज का भैया प्रोसेस क्या है? जैसे कि हमको मशीनरी खरीदना था, उसकी प्रोसेस क्या है? व्हाट इज द प्रोसेस? कि हम कोटेशन बुलाएंगे 10 जगह से, प्रोसेस। व्हाट आर द रिस्क इन्वॉल्वड इन द प्रोसेस? क्या रिस्क था? कि द कंपनी हैव परचेज्ड अ प्रोडक्ट फ्रॉम अ पर्सन हु हैव गिवन इट हाईएस्ट प्राइस, जबकि खरीदना चाहिए था लोएस्ट प्राइस से। जो सस्ता है वही तो खरीदेंगे ना, महंगा वाला थोड़ी खरीदेंगे। कंपनी ने क्या किया? हायर वाले को खरीद लिया। रिस्क क्या था? कि वहां पे कंपनी ने कोटेशन बुलाए नहीं, कंपनी ने हायर वाले से खरीद लिया। अब ये सब ना हो इसके लिए क्या सेटअप करना है कंट्रोल्स के? तो क्या कंपनी के पास एडिक्वेट कंट्रोल्स है? डू कंपनी हैव द एडिक्वेट कंट्रोल्स टू स्टॉप दिस? ये सब चीजें आपको चेक करना पड़ता है हर एक प्रोसेसेस के लिए, हर एक ट्रांजेक्शंस के लिए आपको ये चेक करना पड़ता है। ओके सर, इंटरनल ऑडिट में कौन कौन सी मेजर प्रोसेसेस होती है? शॉर्ट में बता रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा। P2P जिसे हम कहते हैं प्रोक्योर टू पे। ठीक है, पहली होती है प्रोक्योर टू पे, नीचे लिखता हूँ उसको स्टार मार के। आप थोड़ी सी जगह ढूंढिए, अगले पेज पे जाइए, राइट अगले पेज पे जाइए, बहुत जगह है नोट्स में। पहली होती है P2P जिसे हम कहते हैं प्रोक्योर टू पे। सेकंड होती है O2C जिसे हम कहते हैं ऑर्डर टू कैश, राइट इसे हम कह सकते हैं परचेस प्रोसेस, इसे हम कह सकते हैं सेल साइड। किसी भी ट्रांजेक्शन का सेल्स हो रहे हैं उसकी प्रोसेस को समझ रहे हैं तो ऑर्डर टू कैश आ गया। इसके साथ साथ इसे कह सकते हैं रेवेन्यू टू रिसीट, R2R कहते हैं इसे, रेवेन्यू टू रिसीट्स। मतलब किसी भी ट्रांजेक्शन को, किसी भी चीज को हमने सेल किया उस प्रोसेस को समझना है तो रेवेन्यू टू रिसीट।
इसके बाद होती है H2R. H2R होता है हायर टू रिटायर. कुछ लोगों को थोड़ा हैवी जा रहा होगा, कोई टेंशन नहीं ले लेगा, बोल लेगा ऑल इज वेल, एक्स्ट्रा समझ रहे हैं, ठीक है. थोड़ा सा एज रहेगा, सीवी स्ट्रांग बनेगा, थोड़ा सा टेक्निकल सीखोगे, चार लोगों के सामने बोल पाओगे, चार लोग बोलेंगे गजब का आदमी है ये, स्टूडेंट मुझे चाहिए, ये कैंडिडेट मुझे चाहिए, ठीक है. देन इसके साथ साथ फिक्स एसेट्स प्रोसेस हो सकती है, राइट. एफ फिक्स एसेट्स, सबसे इंटरेस्टिंग एफ एस सी पी. वॉट इज एफ एस सी पी? फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्लोजर प्रोसीजर. फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्लोजर प्रोसीजर. इसके अलावा आपके पास और प्रोसेसेस भी हो सकती हैं, जैसे इन्वेंट्री की हो गई, राइट. तो हर एक जो भी आपको बैलेंस शीट और पीएनएल आइटम दिख रहा है और जो सिग्निफिकेंट अकाउंट्स है उसकी मैं प्रोसेसेस बना सकता हूँ, ठीक है. बट मेन आपके लिए तीन चार प्रोसेसेस हो जाती है, O2C एंड P2P. टैक्सेशन को हम डेफिनेटली डिफरेंट सेशन में और तरीके से और डिटेल तरीके से समझेंगे. जीएल एंड एमआईएस रिपोर्टिंग टीम. जीएल और एमआईएस रिपोर्टिंग टीम का काम क्या है राजा? जो भी रिपोर्ट्स बनाने हैं, जो भी हमें वॉट एवर द रिपोर्ट्स आई हैव टू प्रिपेयर, वॉट एवर ऑडिट इज सपोज टू बी कंडक्टेड, जैसे स्टार्ट ऑडिट, इट्स देयर रिस्पॉन्सिबिलिटी. प्रेजेंटिंग दोज रिपोर्ट्स इन फ्रंट ऑफ इन्वेस्टर्स, ऑल्सो देयर रिस्पॉन्सिबिलिटी, राइट. तो प्रिपेयरिंग इंडियाज फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, स्टैट्यूटरी ऑडिट कंक्लूजन, रिपोर्टिंग ऑफ ट्रांजेक्शंस, दैट इज सपोज टू बी डन बाय जीएल एंड एमआईएस. Now please understand there's a huge difference when you do a start audit versus when you do going to finance. Start audit में आप क्या कर रहे हो? चीजों को देख रहे हो. But finance में वो चीजें आप जो बना रहे हो, कोई sales का transaction हुआ वो आपका है, right? आप company की problem solve कर रहे हो, solving a company's problem. Audit में क्या कर रहे हो? आप company ने कैसा perform किया है वो देख रहे हो और एक report दे रहे हो, अपना opinion दे रहे हो उस पर. यहाँ पे आप कंपनी के अंदर हो जहाँ पे हर एक फंक्शन इंटर रिलेटेड है. ऑडिट में आप किससे इंटरेक्ट करोगे? जीएल टीम से, और ज्यादा ज्यादा हो गया तो ये दो टीम से इंटरेक्ट कर लोगे, इनसे इंटरेक्ट कर लोगे. एफपीएनए वालों से नहीं करोगे आप? इल्ले. अरे क्या फर्क पड़ता है कि मैंने 100 का बजट बनाया और 20 का ही माल बिका? ऑडिट में कोई फर्क नहीं पड़ता है, आप समझ रहे हो? दैट इज द आई होप ये बेसिक चीजें आपको समझ गए. सर मेरे को फाइनेंस में जाना ही जाना है और मेरे को इसका इंटरव्यू क्लियर करना ही करना है और मेरा इंटरव्यू है, प्लीज ध्यान से सुनिए, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है. आपका अगर इंटरव्यू है तो मैंने दो से तीन चीजें आपके लिए बढ़िया की है. सबसे पहले मैंने काम किया है इंटरव्यू क्वेश्चन, व्हिच आर द फ्रीक्वेंटली आस्क्ड इंटरव्यू क्वेश्चन फॉर अ फाइनेंस डोमेन, रोल वाइज आई हैव इनकॉर्पोरेटेड द सेम. रोल वाइज आई हैव इनकॉर्पोरेटेड द सेम. रोल वाइज मैंने इनकॉर्पोरेट कर लिया इधर. ओके सर, बहुत बढ़िया. दूसरा चीज, मैंने एक फाइनेंस का हमारा एक मास्टर क्लास भी है, उसके आपको नोट्स, ये नोट्स आपको फ्रीली मिल जाएंगे. ये नोट्स आपको फ्रीली मिल जाएंगे, आप उसको स्कैन कर सकते हो. उस नोट्स में काफी सारी आपको डिटेल्स और डिटेल में मिलेगी. मतलब क्या, मैं दिखाता हूं आपको फाइनेंस का नोट्स, एक सेकंड रुकिए. हाँ जी, तो ध्यान से देखेंगे. देखिए फाइनेंस का पूरा हमारा मटेरियल है, राइट. अब इसमें क्या है, सबसे पहले मैं दिखा देता हूँ हर जो इंपॉर्टेंट, जो मैं आपको देखो अभी प्रोसेसेस वगैरह बता रहा था उसके रिगार्डिंग प्रिपरेशन है. R2R के रिगार्डिंग थोड़े बहुत क्वेश्चन है. प्रॉफिट एंड लॉस में कैसे इसको रीड किया जाता है. कैश फ्लो रिगार्डिंग, बैलेंस शीट रिगार्डिंग, रेशियोज को मैं बता रहा था, रेशियोज रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछेंगे. ट्रेजरी में क्या क्वेश्चन पूछेंगे. तो इसके क्वेश्चन विद आंसर विद डिटेल रीडिंग मटेरियल यहाँ पे इनकॉर्पोरेटेड है. जो मैंने चीजें आपको समझाई वो और गहराई में एक समुंदर में पूरा समझाया गया है नोट्स में. सर अगर आपको और भी अच्छे से सीखना है प्रैक्टिकली, अपने को चीजें और प्रैक्टिकली सीखनी है इसकी फाइनेंस रिलेटेड, ताकि मेरे को किसी माइक के लाल में दम नहीं कि कैन स्टॉप मी टू क्लियर एन इंटरव्यू, नो वन कैन स्टॉप मी टू क्लियर एन इंटरव्यू. तो आप देखो उससे भी एडवांस लेवल मैंने क्या किया, ये प्रैक्टिकल मास्टर क्लास बना दिया. वेयर आई हैव टॉट यू एवरीथिंग प्रैक्टिकली. फॉर एग्जाम्पल आई हैव गिवन यू द जर्नल एंट्री, उस जर्नल एंट्री से हाउ डू यू प्रिपेयर अ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स व्हिच इज इंडियाज फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स इंक्लूडिंग पीएनएल बैलेंस शीट एंड कैश फ्लो. You might have done in your articleship, you might not have done in your articleship. जिनकी articleship एकदम अच्छी नहीं है और जिनकी articleship एकदम average है और done from mediocre form, must recommended. If you are going for a finance domain, finance का master class आपको देख लेने का है. सर कहाँ पे मिलेगा, कैसे मिलेगा बताइए जरा. एक सेकंड रुकिए, मैं अभी आपको बता देता हूँ. बड़ा ही सिंपल है, बड़ा ही सिंपल है. जो भी आपको डोमेन में आप इंटरेस्टेड हो, राइट, विच एवर डोमेन यू आर इंटरेस्टेड इन टू, आपको क्या करना है ध्यान से देखिए.
जो भी डोमेन में आपको जाना है यहाँ पे आपको मास्टर क्लास मिलेगी उस डोमेन की। सपोजिंगली इफ यूर इंटरेस्टेड इन स्टार्ट ऑडिट, या आपका आर्टिकल जब स्टार्ट ऑडिट में हुआ है बट उतना अच्छा नहीं हुआ, स्टार्ट ऑडिट देख लो। बाकी डोमेन्स की भी आप मास्टर क्लास देख सकते हो, मास्टर क्लास में जाओगे सेक्शन में, ऑल मास्टर क्लास में देखोगे, यहाँ पे जो भी आपका डोमेन था, सर मुझे जाना था फाइनेंस में, तो फाइनेंस की मास्टर क्लास देख लो। क्या क्या चीजें कवर हुई है मैं दिखा देता हूँ उसको प्रैक्टिकली तरीके से। हर वो चीज प्रैक्टिकली तरीके से मैंने यहाँ पे सिखाई है, ठीक है? जैसे बेसिक ऑफ फाइनेंस, अंडरस्टैंडिंग ऑफ फाइनेंस, जनरल एंट्रीज, इंटरव्यू में कौन से जनरल एंट्रीज पूछेंगे वो समझ रहे हैं। व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन डेफर्ड रेवेन्यू एंड अनबिल्ड रेवेन्यू, फेवरेट क्वेश्चन है, राइट? तो जो भी चीजें आपको जरूरी है प्रैक्टिकली चीजें समझने के लिए और इंटरव्यू के लिए, वो फाइनेंस मास्टर क्लास में मैंने यहाँ पे आपको सिखाई है, ठीक है? तो ये आपको एक बहुत बढ़िया एज प्ले करेगा व्हेन यू आर गोइंग इनटू एनी ऑफ द कंपनीज, राइट? एक पीएनएल स्टेटमेंट को जीरो से कैसे बनाएंगे, एक बैलेंस शीट को कैसे बनाएंगे, राइट? वो भी हमने मेकिंग ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट जीरो से आपको सिखाया है। इफ यू आर वेरी सीरियस एंड इफ यू आर रियली इंटरेस्टेड, गो फॉर इट, नो वन, ट्रस्ट मी, इट इज गोना बी गिविंग एन ह्यूज एज। तो अभी मैं बताता हूँ कैसे इस मटेरियल को यूज करना है। तो जो इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग का मटेरियल है, क्या किया मैंने, पहले आपको फाइनेंस डोमेन समझा दिया, आई एक्सप्लेन यू व्हाट फाइनेंस डोमेन इज, यस सर, व्हाट आर द रूल्स अवेलेबल इन फाइनेंस डोमेन, व्हाट आर द स्किल्स इट्स रिकमेंडेड व्हेन यू आर गोइंग इनटू फाइनेंस डोमेन। इसके साथ साथ फ्यू बेसिक क्वेश्चंस व्हिच आर आस्क्ड इन फाइनेंस डोमेन, यहां पे डोमेन वाइज डाल दिया, सब डोमेन वाइज डाल दिया। अब इसके साथ साथ आपका सर और अच्छा एक्सपोजर आपको बिल्ड करना है, और यू वॉन्ट टू लर्न मोर, राइट? चीजों को फटाफट सीखना है, प्रैक्टिकली सीखना है, लेक्चर देख लो, नोट्स ऑटोमेटिकली कवर हो जाएंगे, राइट? कुछ लोग को नोट्स पढ़ना है तो नोट्स आप यहाँ क्यूआर कोड स्कैन कीजिए, नोट्स आपको फ्री मिल जाएंगे, राइट? एवरीथिंग नीडेड टू गेट इनटू अ इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग फॉर दैट डोमेन इज कवर्ड हियर इन दिस फाइनेंस मास्टर क्लास, ठीक है? तो बहुत प्रैक्टिकली सिखाया है, वो आप देख सकते हैं, आपके इंटरेस्ट पे, देखोगे तो एज मिलेगा, नहीं देखोगे तो कोई और देगा, ठीक है? दैट इज व्हाट इट इज, यस। चलो अब आ जाते हैं हमारे मेन पेज पे, लेट मी जस्ट ऑल्सो समराइज, वी हैव कवर्ड टू डोमेन्स इन अ वेरी नाइस वे, राइट? हमने दो डोमेन्स को बहुत अच्छे तरीके से सीखा। FPNA 39 पे है, देखो इंटरव्यू लेवल जनरली इफ यू कुड सी FPNA एंड फाइनेंस में थोड़ा सा इंटरव्यू विल बी बेट टफ। FPNA में देर माइट बी अ केस स्टडी बेस्ड इंटरव्यूज ऑल्सो, दे माइट गिव यू अ स्मॉल केस स्टडी, लाइक दे माइट आस्क यू टू प्रोजेक्ट revenue, or they might ask you something related to how do you forecast XYZ thing, how do you forecast the revenue, or they might ask you what is a, can you predict a number, what a domino store, or can you predict a revenue numbers what domino store is making. So guesstimate based questions they might also ask you just to see your analytical mindset, ki aap analytically kaise soch sakte ho, to wo bhi cheeze aapko puchi ja sakti hai, theek hai? That question can be also asked to you, ठीक है? फाइनेंस में डिपेंडिंग ऑन अ कंपनी और अप्लाइंग, फ्यू कंपनीज माइट ऑल्सो कंडक्ट द टेस्ट, राइट? फिर उसके बाद राउंड वन एंड राउंड टू, डिपेंडिंग ऑन अ कंपनी और गोइंग फॉर अ इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंटरव्यू, यू माइट बी गिविंग इन राउंड्स, बट मैक्सिमम मैंने देखा है 3 rounds ऑफ इंटरव्यूज होते हैं, जहां पे आपका प्रैक्टिकल इनसाइट ही टेस्ट किया जाएगा, राइट? सो दैट इज व्हाट इट इज। चलो सर, ये फाइनेंस मास्टर क्लास कितने देर की है? बेटा हर एक डोमेन की मास्टर क्लास इज अवेलेबल विद अस, फाइनेंस मास्टर क्लास इज फॉर 20 hours, मैं यहीं पर लिख देता हूँ। It's up to you, you want to watch it or not. Finance Masterclass, I would highly, highly recommend. 20 hours ki masterclass hai. 20 ghante ki masterclass hai. Where few Indias is also covered here. Okay. Who have prepared it? I have prepared it. Okay. With one of the mentor, Alok Garg sir. जिन्होंने आपकी सी ए फाइनल की बुक्स लिखी है उनके साथ मैंने एक लेक्चर्स बनाए हैं, काफ़ी बढ़िया लेक्चर्स है, इंडेक्स भी थोड़ा बहुत कवर्ड है इसमें, और एक अच्छा एज मिल जाएगा इसको, आप 1.5 की स्पीड पे देखोगे ना फटाफट आपका कवर हो जाएगा, दैट इज़ देयर। नाउ इसके साथ साथ इंटरव्यू लेवल में बता देता हूँ, फाइनेंस में डिपेंडिंग ऑन अ कंपनी और गोइंग इट्स आउट ऑफ 10, तो इंटरव्यू टफनेस आई वुड रेट 7/7.5/10, ओके 7/7.5/10। FPN इंटरव्यूज आई वुड रेट इट एज 7.5, राइट, और 8 डिपेंडिंग ऑन अ कंपनी और गोइंग इनटू। FPNA मास्टर क्लास इज ऑल्सो अवेलेबल विद अस, इट इज़ अ 15 hours मास्टर क्लास, 15 घंटे की मास्टर क्लास है, इट इज़ प्रिपेयर्ड बाय वन ऑफ माई वेरी गुड फ्रेंड हु इज वर्किंग इन टू एन FPNA, इज वर्क विद 3 different कंपनीज, उड़ान, मीशो एंड करेंटली इज वर्किंग विद फ्लिपकार्ट, हिज नेम इज वैभव थोडी, राइट? यू कैन ऑल्सो चेक द FPNA मास्टर क्लास इफ यू रियली सीरियस अबाउट FPNA डोमेन एंड वॉन्टेड टू परस्यू अ करियर इन टू दिस। प्रैक्टिकली सिखाया गया कि FPNA क्या होता है, कैसे प्लानिंग की जाती है, कैसे बजटिंग की जाती है, एंड इफ यू कुड पुट इट आउट इन अ इंटरव्यू
एंड दिस विल हेल्प यू व्हेन यू विल मेक अ सीवी। चल टेल यू आउट, हम उस कोर्स को अलग से दिखाएंगे। चल हाई लेट अस, सो दैट इज देयर। नाउ लेट अस कम टू एग्जिट ऑप्शंस। देखो जनरली फाइनेंस डोमेन में पीपल विल स्टिक टू दिस डोमेन। आई टोल्ड यू आउट दिल चेंज द बिजनेस फंक्शंस अक्रॉस द रोल्स, दिल चेंज द डिफरेंस फंक्शंस अक्रॉस द रोल। दिस इज ऑल्सो कॉल्ड एज IJP। वॉट इज IJP? इंटरनल जॉब पोस्टिंग। IJP के थ्रू दे विल चेंज द मल्टीपल रोल्स अक्रॉस द बिजनेस फंक्शंस, राइट, एंड दे विल स्विच इन टू द डिफरेंट कंपनीज। प्लस इसके साथ साथ सिंस फाइनेंस में जा रहे हैं तो FP&A आई एम कंसिडरिंग इज अ पार्ट, अ स्मॉल पार्ट ऑफ फाइनेंस, तो FP&A में भी जाते हैं। तो फाइनेंस में ही जनरली पीपल मेक देयर करियर। इफ आई टॉक अबाउट FP&A से जनरली यू कैन मूव टू द फाइनेंस, सॉरी नंबर 3 विच इज अ फाइनेंस फंक्शन, और इफ यू ऑल्सो वॉन्ट टू मूव यू कैन ऑल्सो मूव टू बिट साइड ऑफ अ कंसल्टिंग एज वेल, डिपेंडिंग ऑन FP&A रोल यू हैव वर्क्ड ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम। तो थोड़ा बहुत आप कंसल्टिंग में भी जा सकते हो, ठीक है, मैनेजमेंट कंसल्टिंग में जा सकते हो। वट इज कंसल्टिंग? विल कवर ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, ठीक है। दैट इज व्हाट दैट इज, ठीक है। नाउ होमवर्क एंड टास्क फॉर टुडे, राइट, गो टू द डे 2 सेक्शन। आप जैसे डे 2 पे जाओगे, आपको एक मैंने टास्क दिया था टू पास एन अकाउंटिंग एंट्री, टू पास एन अकाउंटिंग एंट्री फॉर द एक्सेल फाइल विच आई हैव शोन यू। आपको एक अकाउंटिंग एंट्री पास करना है भाई। दिस प्लीज डू दिस बिकॉज दिस टाइप ऑफ इंटरव्यू क्वेश्चंस आर आस्क्ड व्हेन यू आर गोइंग फॉर एन इंटरव्यू। काफ़ी सारी कंपनीज इस तरीके के क्वेश्चंस पूछती हैं, तो आपको एक अकाउंटिंग एंट्री पास करना है इसके रिगार्डिंग, राइट। अगर आपने सही पास कर ली मजा आ जाएगा, नेक्स्ट क्लास में मैं वैसे ही इसको डिस्कस कर लूंगा। लेट्स सी कैन यू पास इट आउट और नॉट। और इसके साथ साथ प्लीज अंडरस्टैंड, स्टार्ट रीडिंग द मटेरियल इन अ वेरी नाइस वे, राइट। जहां पे भी आप स्टक हो रहे हो, कुछ भी क्वेरीज है तो प्लीज देख लीजिए। एंड वी हैव क्रिएटेड लॉट ऑफ कम्युनिटीज एंड ग्रुप्स, वो भी आप ज्वाइन कर लीजिए सो दैट यू कैन गेट अ ह्यूज एज व्हेनेवर यू आर गोना बी मूविंग फॉरवर्ड, ठीक है। तो दैट्स इट फॉर टुडे सेशन गाइस। आई होप यू आर एंजॉइंग द मास्टर क्लास एंड यू आर अंडरस्टैंडिंग इट कि व्हाट इज द रोल, व्हाट इज द एरियाज। देखो लाइफ में सिंपल है, डिसाइड करो क्या नहीं चाहिए और अ पीरियड ऑफ टाइम विल डिसाइड इट ऑन व्हाट यू वांट, ठीक है। चलो बाय बाय, टेक केयर, ऑल द बेस्ट। और हाँ, अपने दोस्तों को रेफर कर दो, उनका भी भला हो जाएगा, तुम्हारा भी भला हो जाएगा यार, पुण्य कमाओगे। चलो बाय बाय, टेक केयर। So GIL was beyond the expectations. We met so many people, we met so many mentors. CA बनने के बाद सर का सेशन ज्वाइन करने के बाद आधी टेंशन तो खत्म हो गई कि हाँ GIL वाला CMO ज्वाइन करने के। I have attended sir's GIL batch number 59 and it was a great session honestly. बहुत सारी नई चीजें सीखने को मिली जो पहले नहीं पता था, कैंपस प्लेसमेंट से रिलेटेड, ऑफ कैंपस रिलेटेड, जैसे अपने हमको अपने आप को प्रेजेंट करना चाहिए, बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिली। सो ओवरऑल वर्थ इट रहा।